Hi, hello friends. Welcome to Pulse Excel. So today in this session, we are going to discuss Favorskii Rearrangement reaction, which is a very famous chemical reaction and also known for the conversion of your alpha haloketones into the acid derivatives types of the compound. So such type of chemical reaction is known as what, your students? Favorskii Rearrangement reaction. So now we are going to start it with our main session, that what is the Favorskii Rearrangement reaction. So just take a look. The main key point in the Favorskii Rearrangement reaction is that this chemical reaction is your base catalyzed rearrangement. Okay, and as earlier I said that whenever you are talking about any chemical reaction, so you should always consider the main two parts over here in the chemical reaction is the your reactant, okay, that is going to be converted into the product via intermediate. Okay, so again your reactant will be divided into two parts. One will be the substrate and second one will be your reagent. So in the case of your Favorskii rearrangement reaction, we are going to be use the substrate as a alpha haloketone, whereas the reagent that we are going to be utilized in the chemical reaction is either you are going to be use alcohol, or you can use the sodium methoxide compound, or we can say you can use the amine type of this salt. So by using this such type of the reagent, you will get your different types of the product. So like if I am going to be use alcohol means base, so we will get here acid derivative. Just suppose you are going to be use your sodium methoxide type of compound, so you will get over your ester as a major product. Where you can use if amine type of the salt, so you will get as a major product amide. So basically in the Favorskii rearrangement, the your product is totally depending upon the what type of the reagent, okay, that we are going to be utilized in chemical reaction. So just take a look. Here is your general reaction for the Favorskii rearrangement. So here I am going to be take your alpha haloketone compound, that is going to be reacted with your base. Now your base I am going to be use, students, sodium methoxide, means RONA, okay. In that case your negative part will be O, okay, so that is going to be reacting with your alpha haloketone. Now after reacting your reagent as well as your substrate, you will get your final product, that should be ester. Now why it is the ester as a main product? Because we are going to be utilize which reagent, student? That your alkoxide. Okay, if I am going to be use the alcohol in this case, so you will get over here, student, acid derivatives as a major product. So basically yahan par jo hai aapka reactant, how it will be convert into the product, wo aapko kahan se pata chalega? The main part of your chemical reaction will be the mechanism part. So now just take a look here. One more thing I just want to tell you over here, student. If I'm just supposed to utilize over here, in the case of alpha haloketone will be cyclic ketone. So in the cyclic ketone, there will be the ring contraction will be taking place. Suppose you have the 6-membered ring. So in the main product, you will get here 5-membered ring. If here 5-membered ring, so here you will get 4-membered ring. So here will be the ring contraction will be taking place. So that is a main point over here. So basically, if I could see properly in the Favorskii rearrangement, it is a one type of the base catalyzed reaction, in which alpha haloketone will be converted into the ester, either acid or either amide, depending upon the your reagent. So we are going to be started with the student mechanism part. So just take a look. First, I am going to be writing down your compound. अब यहाँ पर जब हम लोग मैकेनिज्म के बारे में बात करते हैं स्टूडेंट, हियर विल बी द अगेन मेजर टू पार्ट. सपोज आई एम गोइंग टू टेक दिस अल्फा हेलो कीटोन, ओके, इफ दिस कीटोन विल बी योर सिमेट्रिकल इन नेचर, ओके, और दिस कीटोन विल बी अनसिमेट्रिकल इन नेचर. सो डिपेंडिंग अपॉन दैट ऑल्सो योर मैकेनिज्म विल बी टोटली डिफरेंट. सो जस्ट टेक अ लुक. आई एम गोइंग टू बी स्टार्टेड विद नाउ योर मैकेनिज्म पार्ट. सो दीज आर द एक्चुअली योर R1 एंड R2. नाउ हियर इज योर ketone group present, again your carbon R3, R4, and here will be your X. Now student, over here I am just supposed to explain this X for the halide group. So here you can use either chloro or the bromo group for the substrate. Now I am going to be taken as here what, your students, chloro group. So these are the my alpha halo कीटोन, बिकॉज कार्बोनिल के बाद जो आपका कार्बन होगा उसको आपको क्या करना है स्टूडेंट, हैलाइड को अटैच करना है. सो वी कैन कॉल इट एज व्हाट, योर स्टूडेंट, अल्फा हेलो कीटोन, दैट यू शुड कीप इन माइंड. नाउ इन द नेक्स्ट स्टेप आई एम गोइंग टू बी यूज द अल्कोक्साइड आयन. व्हाट? अल्कोक्साइड आयन मीन्स योर कंपाउंड यू कैन यूज लाइक योर एन ए
OME, sodium with oxide. तो ये वो आपका alkoxide ion, which is I am going to be here used for abstraction of the hydrogen from your alpha haloketone. तो base का जो major role होता है student, what to abstract the proton over here. ठीक है, so यहाँ पर जो आपका reaction होगा complete, तो mechanism में क्या होगा, the O R जो आपका negative जो part है यहाँ पर student, OME. ठीक है, दीज आर द एक्चुअली नेगेटिव पार्ट ऑफ योर अल्कोक्साइड आयन फ्रॉम दिस रिएजेंट. अब ये यहाँ पर क्या करेगा स्टूडेंट, बेसिकली दिस विल नाउ गोइंग टू बी अटैक. अभी किसके ऊपर स्टूडेंट यहाँ पर अटैक करेगा, नाउ दिस नेगेटिव पार्ट ऑफ योर रिएजेंट विल बी फर्स्ट अब्स्ट्रैक्ट दी हाइड्रोजन फ्रॉम दिस सब्स्ट्रेट. इमीजिएटली वॉट विल हैपन, दिस बॉन्ड विल बी शिफ्टेड ओवर हियर. तो ये बॉन्ड कहां पर जाएगा, डायरेक्टली कार्बन के पास. सो इन द स्टेप वन ऑफ योर फावर्स्की रीअरेंजमेंट यू विल गेट ओवर हियर स्टूडेंट वॉट, कार्बन आयन. तो सबसे स्टेप वन में पहले क्या होगा यहाँ पर स्टूडेंट, कार्बन आयन फॉर्मेशन विल बी टेकिंग प्लेस. तो यहाँ पर अब क्या बना स्टूडेंट, योर कार्बन आयन विल बी फॉर्म. सो जस्ट टेक अ लुक एंड बाकी का जो भी आपका आर जो फॉर्म है यू हैव टू रिटर्न एज सच. तो ये हमें सबसे पहले क्या मिला स्टूडेंट इन द स्टेप वन, कार्बन आयन फॉर्मेशन विल बी टेकिंग प्लेस. तो ये यहाँ पर आपको सबसे पहला कार्बन आयन वन मिला इन द स्टेप वन. अब स्टेप टू में स्टूडेंट्स क्या होगा, योर दिस कार्बन आयन ओके अगेन अटैकिंग टू द हैलाइड आयन, कार्बन के ऊपर उसका अटैक होगा. बिकॉज ये हम लोग क्या स्टूडेंट करें, रीअरेंजमेंट रिएक्शन को स्टडी करें. सो व्हाट विल हैपन नाउ इन द नेक्स्ट स्टेप टू, दिस कार्बन आयन गोइंग टू बी माइग्रेट टूवर्ड्स द कार्बन विच इज अटैच विद द हैलाइड ग्रुप. अब यहां पर हमें इन द नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, हैलाइड आयन को रिमूव करना है. तो टू रिमूव द क्लोरो ग्रुप फ्रॉम दिस मॉइटी, योर कार्बन आयन विल बी अटैकिंग टू दोज कार्बन विच इज अटैच विद योर क्लोरो और ब्रोमो ग्रुप ओके. सो इन द नेक्स्ट स्टेप योर क्लोराइड आयन विल बी योर रिमूव. सो जस्ट सीएल माइनस आयन विल बी योर सब्ट्रैक्ट, देन वॉट प्रोडक्ट यू विल गेट. सो इन द स्टेप वन योर फॉर्मेशन ऑफ द साइक्लोप्रोपेन डेरिवेटिव विल बी टेकिंग प्लेस. सो अब यहां पर क्या होगा स्टूडेंट, जस्ट टेक अ लुक, आर वन कार्बन, आर टू कार्बन, देन अगेन हियर योर आर थ्री एंड आर फोर ग्रुप. और यहां पर अब स्टूडेंट क्या होगा, योर दिस कार्बोनिल ग्रुप विल बी अटैक. सो जस्ट टेक अ लुक. तो यहां पर आफ्टर रिमूविंग द योर क्लोराइड आयन यू विल गेट हियर साइक्लोप्रोपेन डेरिवेटिव. सो दिस विल बी योर मेजर स्टेप टू. तो बेसिकली फावर्स्की रीअरेंजमेंट में स्टूडेंट क्या करना है आपको, पहले तो जो आप रिएजेंट ले रहे हो उस बेस से आपको आपको क्या करना है, प्रोटॉन को एब्स्ट्रैक्ट करना है. आफ्टर द एब्स्ट्रैक्शन ऑफ प्रोटॉन टेकिंग प्लेस यू विल गेट कार्बन आयन वन. आफ्टर द कार्बन आयन यू शुड रिमूव द हैलाइड आयन एंड यू विल गेट हियर साइक्लो प्रोपेनोन डेरिवेटिव. सो दिस विल बी योर स्टेप वन. आई होप सो यू शुड अंडरस्टैंड स्टूडेंट. सो आफ्टर गेटिंग द साइक्लोप्रोपेन डेरिवेटिव स्टूडेंट, इन द नेक्स्ट स्टेप अगेन यू आर गोइंग टू बी यूज द वॉट यूर रिएजेंट. सो इन द स्टेप टू, अब स्टेप टू में क्या होगा स्टूडेंट, अगेन आपका जो ये मेजर प्रोडक्ट है ओके, अब उसके ऊपर फिर से कौन अटैक करेगा. सो फर्स्ट आई एम गोइंग टू बी राइटिंग डाउन योर कंपाउंड ओवर हियर कंप्लीटली, आर थ्री आर फोर. सो ये आपका है अब इंटरमीडिएट विच इज द साइक्लोप्रोपेन रीअरेंजमेंट. अब इसके बाद इसमें हम लोग फिर से क्या करेंगे स्टूडेंट, योर नेगेटिव पार्ट ऑफ द रिएजेंट. नाउ आई एम अगेन गोइंग टू बी एड इन टू द योर सोल्यूशन. अब ये जो आपका बेस है, in the next step what will happen, this base will be open this cyclopropanone ring. So in the step 2 ring opening will be taking place by the base. So ab ye kya karega, negative part will be attacking to the carbon of your carbonyl group. So immediately the pi bond of your carbonyl group will be break down and goes on to the oxygen head. So what product student you will get, so you will get over here student oxyanion. So just take a look, r1 carbon, r2 ए तो एसएच प्रेजेंट होगा आपका, आर थ्री आर फोर. अब यहां पर ये भी आपका एसएच प्रेजेंट होगा, बट अब यहां पे क्या होगा आपका ओ एम ई, दैट ग्रुप विल अटैच विद द कार्बन और यहां पर क्या होगा आपको ओ नेगेटिव ग्रुप मिलेगा. ठीक है, तो ये यहां पे हुआ स्प्लिटिंग ऑफ योर कार्बोनिल ग्रुप. तो अब आफ्टर गेटिंग दिस ऑक्सीअनायन ओके इन द स्टेप टू, इमीडिएटली व्हाट विल हैपन, द नेगेटिव चार्ज ओके ऑफ द ऑक्सीजन अनायन शुड ट्रांसफर टू दिस ग्रुप and immediately the bond between this carbon and carbon will be break down and go to the carbon head. So here you will be in the step 2, your ring opening will be taking place after the formation of your what, oxyanion. So in the next step what student you will get, so ring opening. Ab yahan pe aapka kya hoga student, ring opening hoga. So you will get r1 r2 r3 and r4. Ab carbon ion kahan pe form hoga,
तो ये हाफ फॉर्म होगा. तो ये हुआ आपका स्टूडेंट मोड. कार्बन एंड टू विल बी फॉर्मेशन ऑफ विल बी टेकिंग प्लेस. अब यहाँ पर क्या होगा आपका ऑलरेडी ग्रुप है और यहाँ पर आपका कौन सा ग्रुप है OMe. तो वो एसएच यहाँ पे क्या होगा प्रेजेंट होगा. तो ये हुआ स्टूडेंट इन द मैकेनिज्म पार्ट कार्बन आयन टू. और कार्बन आयन वन आपका सबसे पहले कहाँ पर फॉर्म हुआ था इन द स्टेप वन. सो इन द स्टेप वन कार्बन आयन वन विल बी फॉर्म. सो इन द नेक्स्ट स्टेप टू आफ्टर द रिंग ओपनिंग ऑफ योर साइक्लोप्रोपेनॉन यू विल गेट अगेन कार्बन आयन टू. सो वंस यू विल गेट योर कार्बन आयन टू इन द लास्ट स्टेप. ओके सो इन द लास्ट स्टेप व्हाट विल हैपन. सो यू आर गोइंग टू बी एब्स्ट्रैक्ट द प्रोटोन फ्रॉम यूर रिएजेंट. ओके तो इन द लास्ट स्टेप व्हाट विल हैपन स्टूडेंट आफ्टर दिस इमीडिएटली दिस कंपाउंड विल बी व्हाट यू आर गोइंग टू डू एब्स्ट्रैक्ट द प्रोटोन फ्रॉम द रिएजेंट. तो अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे आफ्टर द एब्स्ट्रैक्शन ऑफ द रिएजेंट फाइनली इन दिस केस यू विल गेट ओवर हियर एच प्लस फ्रॉम द सॉल्वेंट एंड फाइनल प्रोडक्ट व्हाट यू विल गेट ओवर हियर स्टूडेंट that R1 carbon R2 तो यहाँ पे होगा हाइड्रोजन which is I'm going to be abstract from the solvent and then here you will get R3 यहाँ पर होगा आपका R4 और ये आपका कौन सा स्टूडेंट ग्रुप है C double bond OMe. तो आप अगर इस प्रोडक्ट को प्रॉपरली देखते हो सो यू विल गेट हियर फाइनल प्रोडक्ट एज अ एस्टर. वाई स्टूडेंट एस्टर यू विल गेट बिकॉज वी आर गोइंग टू बी स्टार्टेड विद द इन द मैकेनिज्म पार्ट फ्रॉम द अल्कोक्साइड आयन. ओके इफ यू आर गोइंग टू बी यूज द अल्कोहल पार्ट मीन्स बेस NaOH इफ आई एम जस्ट सपोज टू बी यूज तो यहाँ पर आपको फाइनल प्रोडक्ट में स्टूडेंट वॉट यू विल गेट ओवर हियर यू विल गेट हाइड्रोजन. सो यू विल गेट हियर एज ए डेरिवेटिव. सो दीज आर द एक्चुअली सिंपल मैकेनिज्म. सो टू go through the simple mechanism part so the generally whatever accepted mechanism by the Favorskii rearrangement is that for it is basically involves the reactive cyclopropanol derivative formation will be first taking place. So these are the your intermediate and the basically in the step 1 as well as in the step 2 you will get the carbon ion formation and after the ring opening of your cyclopropanol finally you will get your furnished final product which is the ester in the case of alkoxide ion. If I am going to be used student alcohol so I will get over here acid derivatives or the amide. So now here is the time to test yourself question. So yahan par main aapko kuch ring cyclic ketone ke kuch examples bataungi. I hope so you should get the क्लियर ओवर हियर. नाउ टेस्ट योर सेल्फ क्वेश्चन में मैं आपको कुछ एग्जाम्पल शो करती हूँ स्टूडेंट. इफ देयर विल बी द सम ऑफ द इफ किटोनिक प्रोडक्ट विल बी देयर लाइक दिस दीज आर द बेंजीन रिंग स्टूडेंट हियर. तो आपको अल्फा हेलो किटोन लेना है तो यहाँ पर मैंने क्लोरो ग्रुप अटैच किया तो यहाँ पर आपका हाइड्रोजन है. अब मैंने जैसे कि बोला था आपको आप अगर यहाँ पर कोई बेस यूज करते हो लाइक अल्कोहल सो इन दिस केस स्टूडेंट व्हाट प्रोडक्ट यू विल गेट रिंग कॉन्ट्रैक्शन विल बी टेकिंग प्लेस. तो जहां पर आपका सिक्स मेंबर रिंग होगा सो फर्स्ट दैट इज गोइंग टू बी कन्वर्टेड इन टू डायरेक्टली फिफ्थ मेंबर रिंग और आपका ये जो किटोनिक ग्रुप है वो डायरेक्टली किसमें कन्वर्ट होगा एसिड ग्रुप में. सो दीज आर द सिंपल मैकेनिज्म मीन्स यूर रिंग कॉन्ट्रैक्शन में. बट अब मैकेनिज्म कैसे होगा हाउ यू विल गेट हियर एसिड. सो वेरी सिंपल विद इन अ 2 सेकंड आई एम जस्ट गोइंग टू बी एक्सप्लेन नाउ यूर एंटायर मैकेनिज्म पार्ट. सो जस्ट टेक अ लुक. अब यहाँ पे है मेरा क्लोरो ग्रुप यहाँ पे है मेरा हाइड्रोजन. तो सबसे पहले क्या होगा दिस OH- आयन दैट विल व्हाट इनिशियली एब्स्ट्रैक्ट द प्रोटोन. अब ये क्या करेगा यहाँ से इस हाइड्रोजन को क्या करेगा एब्स्ट्रैक्ट करेगा. सो आफ्टर द एब्स्ट्रैक्शन ओवर हियर स्टूडेंट व्हाट यू विल गेट कार्बन आयन विल बी गेट. तो यहाँ पर क्या होगा स्टूडेंट कार्बन आयन फॉर्मेशन होगा. दिस विल बी योर स्टेप वन. सो आफ्टर गेटिंग द कार्बन आयन ओवर इमीडिएटली दिस कार्बन आयन विल बी अटैकिंग टू दोज कार्बन विच इज अटैच विद योर हैलाइड आयन ग्रुप. तो ये यहाँ पर अटैक करेगा इमीडिएटली ACl- यहाँ से क्या होगा हट जाएगा मतलब वो रिमूव होगा. तो मुझे बताओ स्टूडेंट यहाँ पे प्रोडक्ट क्या मिलेगा आपको. सो यू विल गेट ओवर हियर दीज आर द साइक्लोप्रोपेनॉन डेरिवेटिव. तो ये आपको यहाँ पर क्या मिलेगा रिएक्टिव साइक्लोप्रोपेनॉन डेरिवेटिव मिलेगा. सो आफ्टर गेटिंग दीज इंटरमीडिएट साइक्लोप्रोपेनॉन डेरिवेटिव अगेन यू आर गोइंग टू बी एड द रिएजेंट. अब मुझे फिर से रिएजेंट ऐड करना. अब ये जो रिएजेंट है अगेन अटैकिंग टू द कार्बोनिल ग्रुप इमीडिएटली व्हाट विल हैपन दिस बॉन्ड ऑफ कार्बन एंड कार्बोनिल ग्रुप विल बी ब्रेक डाउन एंड कमिंग टू हियर. सो व्हाट यू विल गेट नाउ हियर इन द नेक्स्ट स्टेप अगेन यू विल गेट ओवर हियर फिफ्थ मेंबर रिंग एंड इन द नेक्स्ट टू अगेन यू आर गेटिंग हियर कार्बन आयन और यहां पर क्या होगा आपका सी डबल बॉन्ड OH ग्रुप एंड फाइनली व्हाट you are going to be add the solvent. I am going to be use your water. Then finally you will get over here student what H यहाँ पे attack होगा और आपको यहाँ पर मिलेगा C double bond OH. So this is how here if I am going to be use the cyclic ketone you will directly get the
एसिड डेरिवेटिव। तो आपको याद क्या रखना है कि स्टूडेंट मैंने यहाँ पे रिएजेंट मैंने क्या यूज किया है, ठीक है। जैसे कि मैंने अर्लियर मैकेनिज्म में यहाँ पर आपको बताया था, लाइक इफ यू आर गोइंग टू बी यूज द अल्कोक्साइड आयन सो यू विल गेट एस्टर, इफ आई एम गोइंग टू बी यूज द साइक्लिक कीटोन सो डेफिनेटली हियर रिंग कॉन्ट्रैक्शन विल बी टेकिंग प्लेस। सो दिस इज हाउ यू हैव टू सॉल्व द एन नंबर ऑफ प्रॉब्लम। सपोज नाउ आई एम गोइंग टू बी हियर गिविंग एग्जाम्पल स्टूडेंट, इफ यू अंडरस्टैंड प्रॉपरली जस्ट सॉल्व दिस एग्जाम्पल एंड जस्ट कमेंट यूर आंसर, डेफिनेटली आई एम गोइंग टू टेल यू विच विल बी द आंसर। तो यहाँ पर आपको रिएजेंट दिया जा रहा है OH माइनस एंड इन द नेक्स्ट स्टेप आई एम गोइंग टू बी यूज द HCl। सो जस्ट कमेंट यूर आंसर वॉट विल बी द मेजर प्रोडक्ट एंड मेन प्रोडक्ट इन दिस केस। आई होप सो यू शुड अंडरस्टैंड ओवरऑल ऑल द मैकेनिज्म पार्ट, बट स्टिल इफ यू एनी डाउट यू शुड आस्क मी, डेफिनेटली आई एम गोइंग टू बी रिजोल्व योर ऑल द प्रॉब्लम। सो वंस अगेन थैंक यू सो मच। इफ यू रियली लाइक दिस वीडियो स्टूडेंट डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब अस। थैंक्स अ लॉट।